तो हेलो दोस्तों, हम लोग आ चुके थे सांप पकड़ने के लिए और आप लोगों को कम समय लेते हुए आप लोगों को दिखाते हैं। और इस जगह पे निकला है, मान लीजिए सांप है और किसी जगह पे भी जा सकता है और बहुत ही खतरनाक होता है। इंडिया का सबसे खतरनाक सांप जिसे कहते हैं, बहुमन कहा जाता है इसे, स्पेक्ट्रल कोबरा भी कहा जाता है इसे। चलिए कम समय लेते उसे पकड़ के दिखाते हैं। आप लोग हमारे साथ वीडियो में बने रहे और जरूर देखते रहे। बिहार बेगूसराय बेगूसराय बखरी। हाँ वही मुंह है, वही मुंह है। आँख पास मुंह था। गुड्डू है क्या? डबल है कि दिखा, वो उधर निकल गया। देखिए और दोस्तों, बहुत ही ज्यादा मुश्किल समय आ चुका है। हम लोग 3 सांप यहाँ पर रेस्क्यू करने के लिए तैयार थे। एक तो शायद भाग चुका है, बाप रे बाप। और बहुत ही ज्यादा खतरनाक स्थिति से हम लोग इसे निकाल रहे हैं इसके अंदर से। और देखते भी और भी है क्या, एक तो निकल पाता है उधर। और हाँ सभी 3 गो है, एगो उधर निकल गया। हाँ तो दोस्तों, ऐसा मंदिर कहीं कहीं मिलता है जो मान लीजिए 4 सांप था, एक तो निकल गया। हम लोग के पास अभी साधन तो नहीं था, लेकिन बाप रे बाप, साला पूरा दम लगाता है। कहाँ गया अभी? कुछ ना मैं थोड़ा एक भी बहुत बढ़िया से और दोस्तों, ऐसा मंदिर चला चला नहीं, चला नो आज बढ़ गया है। हम आए पकड़िए ना। और बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है, इंडिया का सबसे खतरनाक सांप को नाम ज्यादा मंदिर। ये हम लोग बिहार बेगूसराय से सांप पकड़ने के लिए छोटा छोटा सा प्रयास करते हैं। और कई कई जगह पे ऐसा जगह पर मंदिर मिलता है जिसका बारे में हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं, दोस्तों देख सकते हैं कैसे अटैक करने के लिए तैयार है, लेकिन मुश्किल पर होता है। चलिए एक को कम समय लेते हो डालते हैं इसके अंदर में। लड़का अकेले एक और दिखाते हैं आप लोगों को। कौन है उधर है? और बहुत ही मंजिल, ये ऐसा ऐसा मंजिल बहुत कम समय में मिलता है। जो 3 सांप अभी तक रेस्क्यू हुआ, एक तो प्लस भाग चुका, लेकिन 4 सांप था। और अटैक करने के लिए देख सकते हैं कैसे फैन उठा के खड़ा है यहाँ पे। और हम लोग इससे भी बचाने के लिए छोटा सा प्रयास करते हैं हर एक गांव समाज में। आप लोग हमारे से रिक्वेस्ट होगा, आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल, गूगल, इंस्टाग्राम, फेसबुक जरूर एक बार सब्सक्राइब करें और वीडियो लोगों तक जरूर शेयर करें। हो सकता है ऐसा ऐसा सांप मिले या किसी को काट लेता है तो डायरेक्टली घबराने का जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हॉस्पिटल जाने का बहुत मुश्किल है। और ऐसा सांप मंदिर में बहुत ही करीब से देखने के लिए मिलता है। 2 नाग है और एक डिब्बे में बैंक फट गया और एक साइड में है। और दोस्तों, मंजिल बहुत ही ज्यादा करीब से दिखाते, देख सकते हैं दोनों कैसे अटैक करने के लिए तैयार है। ये हाँ देखिए न, ये कह रहा है तो एक चीज अभी कहाँ गया वो, उसको इधर से गए घुसवा देते हैं। अभी ज्यादा खतरनाक होता है, वीडियो बना रखिए देख सकते हैं इसका आवाज जो बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है, वो आप लोगों को दिखाएंगे। हम लोग खतरनाक स्थिति से टैंक मारने के लिए तैयार है। चलिए मान लीजिए एक साथ में 3-4 सांप हो, वो भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक कोबरा जो प्रजाति होता है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है। दिखने में ये आप लोगों को साधारण से सांप लगेगा, लेकिन इंडिया का सबसे पॉपुलर जहर वाला सांप होता है। प्राइवेट स्कूल है तो स्कूल में देख सकते यहाँ पर भाई लोग कर रहे थे, जैसे इन लोग को पता लगा था यहाँ पर सांप है तो छोटा बहुत प्रयास किए थे हमसे कांटेक्ट करने के लिए। और यहाँ जाम लगे हो
सर्दी जाम अंदर हम चेक रहा है, ये चल रही है बाहर आके। नहीं बोलो बोलो यार बहुत ज्यादा मुसीबत कर रहे हो, जाओ अंदर जाओ, तुम लोग को बहुत सुना उसका। और आप लोग हमारे जैसे कोई भी काम मत करिएगा जो पूरा थोड़ा इनका माइक में थोड़ा आप लोगों को आवाज सुनवाते हैं हम लोग, थोड़ा फुटकार मारो भाई साहब। और दोस्तों देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा एक्टिव रहते हैं। और ये कोबरा प्रजाति का सबसे कोबरा जो कहा जाता है इंडिया का सबसे पॉपुलर घर वाला सांप हाँ सर जी देख रहे हैं, इसका चौकोना है जल्दी लगने नहीं अपना जैसे शिकार के पीछे ऐसी फैन उठा के दौड़ते हैं ये। चलो चलो जाओ अंदर जाओ अंदर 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 जाओ यार, सूख रहा था और बहुत ही ज्यादा शिकार मारते हुए नजर आ रहा है। और दोस्तों सांप पकड़ा गया है और जैसे यहाँ पर प्राइवेट स्कूल है इसके अंदर में काम चल रहा था, तो मान लीजिए सांप यह बहुत खतरनाक होता है। यदि आप लोगों को कहीं पर सांप नजर आए तो उससे दूरी बना के चलिए और देखते हैं, बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है। और यहाँ पर 4 सांप था, एक तो साइड जिससे पीछे निकल चुका है, थोड़ा बाहर जाके आप लोगों को सीन दिखाएंगे कौन सी जगह पे होता है। ना गेट लगा थोड़ा ऊंचा, ठीक है यहाँ पर सुना है निकला था अरे वो नहीं निकल गया वही रहता है। दिमाग काम नहीं करे तो आर की भेले खोले लो रखन की भेले ओकरा में हम रख के जो की भेले भाग जेते सन भागे वाला थोड़े छे उ अब। हां दबो एकरा में भी भागे वाला नहीं छे, एकदम में दबो न खोलो न पकड़ के तो गला हम के